बदलापूर इथल्या ज्या घटना घडली ज्या चिमुकल्यांवरती अत्याचार झाला आणि सरकारनी आणि गृह विभागाने ज्या पद्धतीनं हे प्रकरण हाताळलं आणि दाबण्याचा प्रयत्न करण्यात आला होता त्याच्या विरोधामध्ये महाराष्ट्र बंदचं आव्हान महाविकास आघाडीच्या सर्व घटक पक्षांनी केलं होतं मात्र काल माननीय उच्च न्यायालयामध्ये याचिका दाखल करण्यात आली त्यांच्या व्यक्तीच्या माध्यमातून आणि माननीय उच्च न्यायालयाने बंदच्या संदर्भामध्ये काही डायरेक्शन दिलेल्या आहेत की तुम्हाला बंद पुकारता येणार नाही आणि ही त्यावरती जी जनभावना आहे ही जनभावना मात्र निश्चितच तीव्र आहेत त्या जनभावनेच्या मार्ग मोकळा करण्यासाठी त्या त्या जनभावना व्यक्त करण्यासाठी आज सर्व महाविकास आघाडीच्या घटक पक्षांनी काळ्या फिती लावून निषेध व्यक्त करणे आणि जी घटना झाली गृहमंत्री ज्या पद्धतीनं निष्क्रियतेनं वागत आहेत गृह विभाग ज्या पद्धतीने निष्क्रियतेनं वागत आहेत त्याच्या विरोधामध्ये हे आज आंदोलन होतं याला निश्चितपणानं संभ्रम स्थिती नागरिकांमध्ये निर्माण झाली होती याचा बंद आहे किंवा नाही कारण कालच आजच्या वर्तमानपत्रामध्ये बंदवरती स्थगिती ह्या स्वरूपाच्या बातम्या आल्यामुळे निश्चितपणाने यामध्ये सहभाग तरी पण मोठ्या संख्येनं राहिलेला आहे हे सरकार वसुली सरकार आहे भ्रष्टाचारी सरकार आहे आणि ह्या सरकारला सरकारचा प्रशासनावरती कुठली नियंत्रण नाही हे गुन्हेगारांचं सत्कार सरकार आहे गुन्हेगार राजरोजपणे मुख्यमंत्री आणि गृहमंत्र्यासोबत फिरताना दिसून राहिलेला आहे हे आज अंमली पदार्थ एम डी तस्कर यामध्ये प्रचंड वसुलीचा गैरव्यवहारामध्ये हे सरकार गुंतलेलं आहे त्यामुळे कायदा सुव्यवस्थेवरती यांचं कुठल्याही पद्धतीचं लक्ष नाही गुन्हेगारावर वचक नाही आहे आणि हे पूर्णत गृह मंत्रालयाचं अपयश आहे ह्या शहराचे गृहमंत्री आहे आणि ह्याच शहराच्या गृहमंत्र्याच्या शहरामध्ये एम डीचा निर्माण करणारा कारखाना आहे कोट्यवधी रुपयाचे नशेली पदार्थ अंमली पदार्थ आपल्याला या ठिकाणी सापडून राहिलेले आहे त्यामुळे हे वसुली सरकार आहे यांना येनकेन प्रकारे निवडणुका जिंकायच्या आहे पैसा या सरकारच्या सत्तेच्या माध्यमातून निर्माण करायचा आहे त्यामुळे ह्या गृहमंत्र्यांचा पूर्णत अपयश आहे त्यामुळे त्यांनी राजीनामा द्यावा ही मागणी आमची घटना जेव्हा जेव्हा घडतात जनक्षोभ ज्यावेळी सामोर येतो त्यावेळेस फास्ट ट्रॅक हा अत्यंत पॉप्युलर वर्ड आहे की आम्ही फास्ट ट्रॅक कोर्ट निर्माण करू मात्र आतापर्यंत कितीतरी फास्ट ट्रॅक कोर्ट निर्माण झाले आणि त्या फास्ट ट्रॅक कोर्टमध्ये किती न्यायनिवाडा झाला आणि गुन्हेगारांना किती शिक्षा झाली हे आपण सर्व लोक जाणतात आज गुन्हेगारांवर वचक नाही आहे कारण न्याय न्यायाची प्रक्रिया प्रलंबित होऊन राहिला म्हणून आज आपल्याला लक्षात येईल की अशा पद्धतीच्या घोषणा करून फक्त सामान्य नागरिकांना दिशाभूल करणे झुळफेक करणे एवढंच काम सरकारद्वारे सुरू आहे अशा घटना घडल्या तर विरोधकांनी गप्प राहावं जर अशा घटना समाजाला ज्या ज्या गोष्टी बाधक आहेत त्या संपूर्ण गोष्टी समोजापुढे घेऊन जाणं हे विरोधी पक्षाची जबाबदारी आहे त्यामुळे विरोधी पक्षांनी विरोधी पक्षाचं काम करावं करत राहावं आणि ज्यावेळी हे सत्ता पक्षाचे लोक विरोधी पक्षामध्ये होते त्यावेळेस करत होते आमचा आक्षेप नाही त्यांच्या आंदोलनाला पण आम्ही जर आंदोलन करतो सरकारच्या विरोधामध्ये आमची संविधानिक जबाबदारी आहे अशा पद्धतीचा जाब मागण्याची त्यामुळे ते काय विरोधात मुख्यमंत्री बोलतात ते महत्वाचं नाही आहे संविधानिक अधिकार काय हे महत्वाचे काँग्रेस का, का बदलापूर एक मासूम बेटी के साथ जिस तरह से जगन अपराध बलात्कार की घटना हुई उसको लेकर सरकार के विरोध में एक मूल प्रदर्शन ग्यारह बजे से लेकर बारह बजे तक माननीय विरोधी पक्ष नेता विजय वेरेटिव जी के नेतृत्व में, तो में रखा गया था इसके बाद जो सरकार का रवैया है अपराधियों को लेकर वो बड़ा ढुलमुल रवैया है और सिर्फ ये एक बलात्कार की बात नहीं है एक ये घटना जो है पूरे देश में इस तरह की जो सरकार है जो हमारे देश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार चल रही है उनका उनका जो रवैया है जो आप देख रहे हैं कि जिस तरह से गुजरात में जब बलात्कारी यहाँ हुए तो उन्हें किस तरह से मिठाई खिलाकर जो है उनका स्वागत किया गया और जो बलात्कारी देश में बड़े अपराधी बंद हैं जो सजा पा रहे हैं उन्हें किस तरह से मौके मौके पर जो है परोल दी जा रही है और इससे बलात्कारियों के जो है अपराधियों के हौसले बुलंद होते हैं तो हमें ये गौर करने की जानने की जरूरत है कि आखिर इन अपराधियों के पीछे इन अपराध करने वालों के मानसिक जो जिस तरह से उनके मानसिक तौर पे वो तैयार हो रहे हैं आखिर कौन सी चीज़ें जो उन्हें परोसी जा रही है तो हमें इन चीज़ों को देखना बहुत ज़रूरी है जो अश्लीलता फैलाई जा रही है चाहे वो किसी भी प्रसार माध्यम के जरिए से अश्लीलता फैलाई जा रही हो उस पर नियंत्रण रखने की जरूरत है और महिलाओं का सम्मान जहाँ सरकार बात करती है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और फिर और भी आर्थिक तौर तो पर तो उन्हें मजबूत करने की बात करती है लेकिन आप देखते हैं कि उनकी सुरक्षा कितने खतरे में है मासूम बेटियां घर से निकलने में बच्चियां निकलने में जो है अब घबरा रही है हमने मणिपुर की घटना देखी हमने उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश उन्नाव की घटना देखी हमने कलकत्ता की घटना देखी बंगाल की घटना देखी और महाराष्ट्र का जो जघन्य अपराध है और इस पर सरकारें जिस तरह से ढुलमुल रवैया अपना रही है बहुत गलत है और इससे सारी दुनिया में हमारी इमेज खराब होगी जो टूरिज़्म है वो अफेक्ट होगा महिलाएं जो दूर विदेशों से आती हैं हमारे यहाँ उन उनके ऊपर एक आ, बुरा असर पड़ेगा और हम समाज में जो महिला इस इस धरती की जननी है जो जिसके कदमों में जन्नत है स्वर्ग है अगर हम उसको सम्मान नहीं दे पाए अगर हम उसको इज़्ज़त दे, दे पाए और उसकी इज्जत और आबरू ख़तरे में बन जाए तो तब जो है हमें किसी भी जगह खड़े होने का अधिकार बाकी नहीं रहता तो ये हम सब की जिम्मेदारी है हम मिलकर जो है इस इज़्ज़त आबरू को सम्मान दें और ऐसे कानून बनाए कड़े से कड़े जागरूकता के साथ साथ दुनिया में देखें हम कि किस तरह से ऐसे अपराधियों से निपटा जाता है और हफ्ते भर में उन्हें कैसे मौत के फंदे उनके गले में होते हैं उनके सर कलम कर दिए जाते हैं हम दुनिया को देखें कि वो किस तरह से ऐसे अपराधियों से निपट रही है तो जब तक हम आप ऐसे अपराधियों को इस तरह से नहीं निपटेंगे तब तक जो है इनके हौसले बुलंद होते रहेंगे इसलिए हमें बहुत ही सोच के साथ बहुत ही समझ के साथ और मिलकर जो है ऐसे अपराध को नियंत्रण करने की कोशिश करनी चाहिए ये सरकार एक चुप्पी सरकार है ये अपने मुंह से कुछ बोलती नहीं है जब ज़रूरत पड़ती है तब ये कार्य करती है नहीं तो आप देखिए कि महाराष्ट्र जो छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्य है आपने देखा कि छत्रपति शिवाजी महाराज के राज्य में महिलाएं कैसे सुरक्षित थी और महिलाओं के प्रति जो अपराध करते थे उनके प्रति छत्रपति शिवाजी महाराज उन्हें किस तरह से दंडित करते थे चाहे वो उनके सगे रिश्तेदारी क्यों ना हो इस घटना का हम जितना निषेध करें उतना कम है क्यों क्योंकि आने वाले समय में हम देखते हैं कि दुनिया में अलग अलग कानून है इस घटना को लेकर और जो बलात्कार की घटनाएं होती है आरोपियों को कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए और ऐसी सज़ा मिलनी चाहिए जो सबके लिए एक इबरत का वो हो चाहे वो कोई भी हो और कितना भी बड़ा अपराधी हो उनको ये सबक सीखना चाहिए कि अगर वो किसी महिला के साथ में अत्याचार करता है तो उसके ऊपर किस तरह से सरकार ने अपना रवैया रखना चाहिए ये सरकार ये सरकार इतनी लाचार है कि 12 घंटे बीत जाने के बाद भी उस पीड़िता को न्याय मिलने के लिए बारह घंटे पुलिस स्टेशन में जूझना पड़ा उसके परिवारों को जूझना पड़ा और जिन लोगों ने उसके विरोध में उस घटना के विरोध में जिन्होंने प्रदर्शन किया उनके ऊपर हमारे प्रशासन का रवैया किस तरह से रहा ये हम सब ने देखा है आइए हम सब मिलकर इस सोहीवी हुई सरकार को जगाए और इसे कहे कि ये ऐसे अपराधों को रोके और कड़े से कड़े कानून बनाए जाए जब माननीय उद्धव साहब मुख्यमंत्री थे और इस देश में जब अनिल देशमुख गृह मंत्री थे तब एक कायदा जो शक्ति कायदे के नाम से लाया गया था उसको किस तरह से इस सरकार ने निरस्त कर दिया हमारी ये डिमांड है कि ऐसे अपराधों को लेकर सख्त कानून बनाए जाए ताकि ऐसे अपराधी अगर अपराध करने के बारे में सोचे भी तो उनकी रूह तक जय महाराज